मोबाइल कवर मैंने बनाया। अरे ये क्या मोबाइल कवर नहीं है, हटा इसे। कैसे समझाऊं बुढ़िया को, मैं इतने प्यारी हाथ से बुढ़िया के लिए एक मोबाइल कवर पहना था, उसने उसे ठुकरा दिया। उसका जन्मदिन है, मुझको कैसे भी करके उसको खुश करना है। उसके लिए एक प्यारा सा यहाँ पर कार्टून वाला मोबाइल कवर बना देता हूँ। चलो जल्दी से चिपका के यहाँ पर कलर कर देता हूँ। फाइनली बन गया दोस्तों। ओए बन गया ना? हाँ ये लो, वाह ये मेरा जन्मदिन का सबसे बेस्ट गिफ्ट है।